विंडो एसी में E1 और E2 का एरर कोड आना। तो E1 का एरर कोड जब आएगा विंडो एसी उसकी पीसी में, तो जब है आपका रूम सेंसर खराब, और E2 का एरर आएगा उसमें, तो E2 का मतलब है कूलिंग सेंसर प्रॉब्लम, या तार खराब हो गए हों या सेंसर एसी के नीचे आ गया हो। तो जब ये प्रॉब्लम आती है E1 और E2 का। जैसे मेरे पास अभी एक पीसीबी है, इसकी पावर सप्लाई वोल्टाज की है और इसका पैनल जो वर्लपूल का है, और अभी इसमें क्या एरर आ रहा है E1 का। अब मैं इसमें एक रूम टेम्परेचर सेंसर चेंज कर रहा हूँ इसमें, और ये मैं इसमें E1 का एरर अब भी आ रहा था। इसका मतलब ये है कि इसका वोल्टाज का पावर सप्लाई और ये वर्लपूल का पैनल ये आपस में सपोर्ट नहीं करेंगे। ये प्रॉब्लम जब भी आ जाती है जब कोई टेक्नीशियन पैनल चेंज कर देता है आपस में। जैक वही होते हैं इसके। अब मैं इसमें एक जैक इसका निकाल कर वोल्टाज का ही लगाऊंगा, और इसमें ये काम कर रहा है। इसका मतलब हमारा वो भी सेंसर सही था और ये भी सेंसर सही था। ये फैन, ये कंप्रेसर, ये ड्राई मोड। तो ये हमारा जो E1 का एरर रूम टेम्परेचर पे काम करता है और E2 का एरर काम करेगा कूलिंग सेंसर पर। तो जब हमारा रूम टेम्परेचर ख़राब हो जाएगा या ब्रेक हो जाएंगे वायर उसके, तो तब E1 का एरर आएगा, और E2 का एरर तब आएगा जब हमारा कूलिंग सेंसर ख़राब हो। कभी कभार विंडो एसी में ईसी भी लिखा आ जाता है एरर कोड। तो इसका मतलब ये नहीं है कि इमरजेंसी सीवर, इसका मतलब ये है कि हमारा ई से मतलब एरर होगा, सी का मतलब हो गया कूलिंग सेंसर खराब है, या कूलिंग सेंसर हमारा कूलिंग कॉइल से निकला हुआ है बाहर। तो ईसी का भी एरर कोड आ जाता है ये। तो इसमें ये 2-3 एरर कोड हैं विंडो एसी में जो कूलिंग सेंसर और रूम टेम्परेचर सेंसर पे काम करते हैं। अगर ये ब्रेक हो जाए वायर इनकी, या फिर इसमें जो विंडो एसी के नीचे दब जाए सर्विस करते समय, तो ये प्रॉब्लम अधिकतर आ जाती है।